आज बना रही हूँ जी खशखाश की चाय। बेहद लजीज और बेहद फ़ायदेमंद, बदलते मौसम का लाजवाब तोहफ़ा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पिंच ऑफ सॉल्ट रसोले में आप सबको वेलकम करती हूँ। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे से व्यूअर्स। जैसा कि आपने थंबनेल पे भी देखा है कि ये चाय नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बलगम की ज़्यादती में मुफीद है। दर्दों में आराम पहुँचाएगी, दिमागी खुश्की को दूर करके पुरसुकून नींद लाएगी। आप चाहे तो इसको सहरी के वक्त में इंजॉय करें या फिर अफ्तार के बाद आप इसको एक्टिव रहने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। खशखाश या फिर खशखश को साफ़ करने का आसान और तेज़ तरीन तरीका, इस्तेमाल और फ़ायदे आप मेरी इस वीडियो में देख सकते हैं। चलें जी, वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसके लिए पहले किसी भी बर्तन में, किसी सॉस पैन में पानी ले लेंगे। फ़िल्टर का पानी मैंने 1.5 कप ले लिया है क्योंकि इसको पकाना भी है। इसके बाद इसमें मैंने 1 चम्मच साफ़ की हुई खशखाश डाल दी है और उसके बाद इसको हम पकाएंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको हमने 5 मिनट तक पका लेना है। 5 मिनट के बाद मैं इसमें शामिल कर रही हूँ 1 छोटी इलायची। सब्ज़ इलायची का मुंह खोल के इसमें शामिल कर दीजिएगा। आप चाहें तो इस पॉइंट पे इसके अंदर 1 लौंग या फिर एक छोटी सी दालचीनी का टुकड़ा भी शामिल कर सकते हैं। खुशबू के लिए और अफादियत के लिए ये बहुत ही अच्छा रहेगा। सारा दिन रोज़े के बाद इफ्तार के टाइम पे ये चाय पिएंगे तो आपके दिमाग और आसाब को बहुत ही पुरसुकून कर देगी। अब इसके अंदर हमने शामिल कर देना है चाय की पत्ती को। याद रहे कि हमने खशखाश को 6 मिनट तक अच्छे तरीके से पका लिया था। उसके बाद इसमें मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग चाय की पत्ती शामिल की है। 2 छोटे टीस्पून जो मैंने इसमें डाल दिए हैं, आप अपने हिसाब से डाल लीजिएगा। और इसके बाद इसके अंदर अब मैं शामिल करूँगी मीठा। मीठे में आप गुड़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो ज़्यादा फ़ायदेमंद है। लेकिन यहाँ पे मैं इसके अंदर चीनी शामिल कर रही हूँ। 2 टीस्पून मैंने इसके अंदर चीनी के शामिल कर दिए हैं और इसको अच्छे तरीके से अब हम मिक्स कर देंगे। अच्छा व्यूअर्स, अगर आप खांसी से निजात के लिए ये चाय बना रहे हैं तो इसमें मैं सजेस्ट करूँगी कि दूध को शामिल ना करें। अगर बलगम ज़्यादा है, नज़ला ज़ुकाम है, खांसी है तो फिर आप इसको एज़ अ कहवा भी ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं, ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी बहुत फ़ायदेमंद है। लेकिन अगर आपने चाय बनानी है तो फिर आप इसके अंदर दूध शामिल करेंगे। फुल फैट क्रीम मिल्क जो है ये मैं इसके अंदर शामिल कर रही हूँ। गाय का ले लें दूध या फिर भैंस का ले लें या फिर आप डब्बे का जो भी आप दूध इस्तेमाल करना चाहते हैं आप ले लें। और ये शामिल करने के बाद हमने इसको मिक्स करना है और सिर्फ 1-2 उबाल देने के बाद हमारी ये चाय तैयार हो जाएगी। ये चाय आपको सीने की जकड़न से और खांसी से, फेफड़ों में कोई तकलीफ़ है, इन्फेक्शन है, बुरी तरह का ज़ुकाम है, छींकें हैं या किसी भी तरह की एलर्जी हो चुकी है या ज़ुकाम है, तबीयत की ख़राबी की वजह से बेचैनी है या कोई भी इस तरह की अलामात हैं तो अब ये चाय बनाएं और इसको आप बहुत ही मुफीद पाएंगे। बस अब ये चाय तैयार है, इसका मैंने चूल्हा बंद कर दिया है और इसको अब हम छान लेंगे। आप अपने घर के बच्चों को भी और बुज़ुर्ग अफराद को भी ये चाय बना के दें। आप अपने लिए बनाएं, अगर कोई बीमार है घर पे उसको बना कर दें और इसके बेहतरीन फ़ायदों से आप लुत्फ़ अंदोज़ हों। जायके में भी ये बहुत ही लाजवाब है। खशखाश के फ़ायदे तो 99 हैं, इनका तो शुमार ही नहीं है। ये मुंह का अल्सर भी ख़त्म करती है। मेरे चैनल पर रोस्टेड टी की भी बेहतरीन रेसिपी मौजूद है। इसके अलावा हर किस्म का ज़ुकाम, नज़ला, खांसी का जड़ से ख़ात्मा करने के लिए बहुत बेहतरीन रेमेडी मौजूद है। खशखाश न सिर्फ मुंह का अल्सर ख़त्म करती है, दिमाग आसाब को ताकत देती है, वज़न को कम करती है, ज़ियाबितिस के रिस्क को कम करती है, ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल में भी बहुत मुफीद है, कब्ज़ को भी दूर करती है, जल्द के इन्फेक्शन में मुफीद है, बालों को और जल्द को खूबसूरत बना देती है। मैं आपके साथ चाय की मज़ीद भी बेहतरीन सी रेसिपीज़ शेयर करती रहूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलती हूँ किसी नई अमेजिंग सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।